तुम्हें लगता है तुम स्ट्रांग हो? एंट्स के बारे में सुनोगे ना तो हैरान रह जाओगे। एंट्स तो इंसेक्ट वर्ल्ड के सुपर हीरोज जैसे हैं। अपने छोटे साइज के बावजूद वो अपने बॉडी वेट से 50 गुना तक ऑब्जेक्ट्स उठा सकती हैं। ये तो ऐसा है जैसे तुम एक कार उठा लो। तो उनका सीक्रेट क्या है? ये सब उनके मसल्स और एक्सोस्केलेटन का कमाल है। एंट्स के पास अपने साइज के हिसाब से इनक्रेडिबली पावरफुल मसल्स होते हैं। उनके एक्सोस्केलेटन्स एक स्टर्डी सूट ऑफ आर्मर की तरह काम करते हैं, जो हैवी लिफ्टिंग के लिए परफेक्ट सपोर्ट देते हैं। प्लस एंट्स एक टीम की तरह मिलकर काम करती है। वो फेरोमोन्स नाम के केमिकल्स का यूज करके कम्युनिकेट करती हैं ताकि अपने एफर्ट्स को कोऑर्डिनेट कर सकें। ये टीम वर्क उन्हें सबसे टफ टास्क्स भी टैकल करने में हेल्प करता है। नेक्स्ट टाइम जब तुम किसी एंट को एक जायंट लीफ ले जाते देखो तो याद रखना, तुम नेचर का एक सच्चा मार्वल देख रहे हो। थिंक अबाउट इट।